لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنك ميت وإنهم ميتون صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا الموت الذي أفرق بين الزوج والزوجة أو كما قال عليه السلام رسول الله جب پھیلا چکے اسلام دنیا میں رسول اللہ جب پھیلا چکے اسلام دنیا میں ہر ایک جانب چمک اٹھا خدا کا نام دنیا میں تو پھر اللہ نے اپنے نبی کو یاد فرمایا پیام وصل دے کر آپ کا دل شاد فرمایا ارادہ آخری حج کا کیا سندس میں حضرت نے وہیں پہ آخری خطبہ دیا فخر رسالت نے کہ میں اب جلد ہی اپنے خدا کے پاس جاتا ہوں تمہارے واسطے قرآن و سنت چھوڑ جاتا ہوں عمل کرتے رہے تم سب اگر حکم پیمبر پر تو مجھ سے جا ملو گے آخرت میں حوض کوثر پر نہ ہرگز بھولنا آپس میں تم سب بھائی بھائی ہو کرو وہ کام جس میں دیو دنیا کی بھلائی ہو کہیں ایسا نہ ہو شیطان کا کچھ زور چل جائے قدم اسلام سے پھر کفر کی جانب پھسل جائے غرض جس نور سے ہر سمت دنیا میں اجالا تھا وہ حق کا لاڈلا اپنے خدا سے ملنے والا تھا 63 سال دنیا میں شائع دین پھیلا کر خدا کا لاڈلا اپنے خدا سے مل گیا جا کر معزز واجب الاحترام حضرات علماء کرام
معزز سامعین، بزرگوں، دینی اور ایمانی بھائیوں، پس پردہ تشریف فرما میری فاطمہ ماں و بہنیں، حقیقت تو یہی ہے کہ یہاں آنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، بہت ساری مصروفیت کے باوجود، لیکن محب محترم، برادر مکرم جناب مولانا ایوب صاحب زیدہ مجدہو کے حکم کی تعمیل اور آپ کے اصرار کے باوجود میری حاضری ہوئی ہے۔ میں حاضری کو سعادت سمجھتا ہوں، اس لیے کہ جب خبر ملی کہ ہمارے محب محترم مولانا ایوب صاحب کے والد مرحوم و مغفور جناب علاء الدین صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، تو میں نے سوچا کہ ایسے موقع پر جب ایک دوست اور ایک محب کے باپ اپنی اولاد کو چھوڑ کر اللہ کو پیارے ہو گئی، وہ مولانا ایوب صاحب کے والد تھے تو ہمارے بھی والد تھے، تو اسی بنا پر میری حاضری ہوئی ہے۔ ویسے میں کوئی بڑا مقرر نہیں، اور اب تو جلسہ جلوس میں جانے کا میں عادی نہیں رہا، لیکن ایصال ثواب کا یہ پروگرام ہے، اس لیے میں حاضری کو ضروری سمجھا۔ دوستو، بزرگوں، ابھی آپ کے سامنے یکے با دیگر ہمارے علماء کرام نے آپ کے سامنے موت اور آخرت کے سلسلے میں بہت ہی تفصیلی باتیں کہی ہیں، اس کے بعد کوئی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ میں آپ حضرات کو یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ بتلا دینا چاہتا ہوں کہ جو انسان دنیا میں آیا ہے، جو انسان اس دنیا کے اندر زندگی پایا ہے، اللہ نے اسے وجود بخشا ہے، اسے ایک نہ ایک دن اپنی عمر کو اور اپنے وقت کو ختم کر کے اللہ کے یہاں لوٹنا ہے، اس میں کسی کو اشکال نہیں، اس میں کسی کو اعتراض نہیں۔ ہر چیز میں آپ اعتراض پائیں گے، اشکال پائیں گے، اختلاف پائیں گے، چاہے وہ مذہبی اعتبار سے ہو، معاشرت کے اعتبار سے ہو، جماعتی اعتبار سے ہو، کسی بھی اعتبار سے ہو، لیکن موت ایک متفقہ فیصلہ۔ یہودی بھی یہی کہتا ہے کہ جب ہم دنیا میں آئے ہیں، ہمیں اس دنیا کو ایک نہ ایک دن خیر باد کہنا پڑے گا۔ عیسائی بھی یہی کہتا ہے، مجوسی بھی یہی کہتا ہے، نصرانی کو بھی اس پر یقین ہے، غیر مسلم بھی یہی بات کہتے ہیں، اور مسلمان بھی یہی بات کہتا ہے کہ جو دنیا میں آیا ہے، اسے اپنا وقت پورا کر کے اللہ کی طرف لوٹنا ہے۔ لیکن دنیا میں کامیاب انسان وہی ہے، سعادت مند انسان وہی ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی مکمل تیاری کر لے اور اپنے معبود کو، اپنے مالک کو، اپنے خالق کو، اپنے رازق کو، جزا و سزا کے مالک کو راضی کر کے مکمل اللہ کے یہاں جائے، تو پھر ایسی موت کی، دوستو بزرگوں، استقبال فرشتے
कब्र से लेकर हशर तक करते रहेंगे। अल्लाह ने हमें बेकार पैदा नहीं किया, अल्लाह ने बेसूद पैदा नहीं किया, हमने मौत की तैयारी नहीं की। हजरत साहबा इकराम रिजवानुल्लाही ताला अलैहिम अजमाइन, उन्हें चलते फिरते सुबह शाम हर वक्त मौत का डर रहता था, आखिरत का फिक्र रहता था, हिसाब व किताब का फिक्र रहता था, सवाल व जवाब का फिक्र रहता था कि न जाने किस हाल में अल्लाह के यहां हाजिरी होगी और अल्लाह हमसे क्या पूछेगा। सहाबाए किराम जिनके तकद्दुस से कौन ना वाकिफ होगा, जिनकी अजमत से कौन ना वाकिफ होगा, जिनके जन्नती होने की बिशारत दी गई, जिनके जन्नती होने का ऐलान कुरान कर रहा है, जिनसे राजी होने का ऐलान अल्लाह तबारक व ताला कर रहा है, जब उन्हें कब्र का फिक्र, हशर का फिक्र और सवाल व जवाब का फिक्र। दोस्तों बुजुर्गों, हमारे अंदर कौन सा सुरखाब का पर लगा हुआ है, सुबह से शाम गुजर हो जाता है और शाम से फिर सुबह होती है। कभी हमने ख्याल नहीं किया कि हम रात सो रहे हैं, नींद में हम गफलत की नींद सो रहे हैं, न जाने सुबह हम दुनिया और दुनिया की तमाम अजायब व गरायब को इन आंखों से देख पाएंगे या न देख पाएंगे। हजरत साद इब्न अबी वक्कास न जाने कितने जंग के आप फातेह अजीम रहे, आप फौज के जनरल रहे, जब मैदान कारसाज में कुफर के मुकाबले में जब आप तलवार लेकर निकलते थे तो कुफर लर्जा बरंदाम हो जाते थे, लेकिन जब मौत की घड़ी आई, जब वक्त मऊद आन पहुंचा, जब सकरात में आप घिर गए तो आपके लख्त जिगर, आपके फर्जंद अब्बा के सराहने आकर पूछते हैं कि अब्बा हुजूर, आप तो मैदान जंग के शहसवार होते थे, जनरल होते थे, न जाने कितने लोग आपकी कयादत में जंग के अंदर जंगे लड़ी, बताइए कि वो जंग की कैफियत, मैदान की कैफियत, लड़ाई की कैफियत, मुकाबले की कैफियत कैसी थी और आज मौत की कैफियत कैसी है, हमें बयान कर दीजिए। हजरत साद इब्न अबी वक्कास जो दरियाए नील के अंदर दोस्तों बुजुर्गों घोड़ा दौड़ा कर पानी भी दोस्तों बुजुर्गों उनका इस्तकबाल किया करता है, कहते रोते हैं, ज़ारो कतार रोते हैं और कहते हैं कि अगर पूरी दुनिया के लोग मेरे जिस्म के अंदर सुई को चुभोए और ओहद पहाड़ को मेरे छाती को बलाकर रख दिया जाए, मैं जो सकरात और नजा की तकलीफ महसूस कर रहा हूं वो तकलीफ इसके मुकाबले में हेट। उलमा ने लिखा है जो नजा और सकरात की तकलीफ से पार पा गया, जो नजा और सकरात की तकलीफ से बच गया, कब्र उसके लिए आसान, हशर उसके लिए आसान, सवाल और जवाब उसके लिए आसान हो जाता है। आज हम किस सोच में पड़े हुए हैं, आज हमारा ख्याल क्या है, आज जिस बला और जिस आफत के अंदर हम 8 महीने से पड़े हुए हैं दोस्तों बुजुर्गों, ये बलाएं, ये मुसीबतें, ये आफतें, ये खुदाई अजाब जो है, ये हमारे अमले बद और हमारे करतूत की वजह से हम पर मुसल्लत किया गया है। कभी हमने सोचा? बहुत सारे ऐसे हैं जो ये समझ रहे हैं कि पाबंदी है मस्जिदों को जाने के लिए, पाबंदी है इज्तिमाइयत तौर पर नमाज अदा करने के लिए छुट्टी मिल गई। शुरू शुरू में लोग बहुत ही एहतमाम के साथ
जुमे की नमाज पढ़ते थे, फराइज की नमाज पढ़ते थे, रमजान के तरावी भी उन्होंने पढ़ी है, लेकिन जो जो वक्त आगे को बढ़ता गया दोस्तों बुजुर्गों, वो अजमत और वो कैफियत हमारे दिलों से निकल गई। कहां है मुसलमान, मुसलमान कहां है दोस्तों बुजुर्गों? कब्र का मामला, हशर का मामला, मुनकर नकीर का मामला, हमारे साथ क्या होने वाला है? कभी हमने सोचा? कभी हमने गौर किया कि किस हाल में दोस्तों बुजुर्गों हमारी मौत आई, हम किस हाल में मरेंगे, पाकी में पाकी हालत में मरेंगे या नापाकी हालत में मरेंगे, बेनमाजी की हालत में मरेंगे, तो क्या हम हमारा बनेगा? अल्लाह के महबूब हुजूर सैयदना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के बाद जमीन व आसमान में आपसे बड़ा मकाम किसी का नहीं, आपसे बड़ा रुतबा किसी का नहीं। अल्लाह के बाद अगर कायनात अर्जो समावात में अगर किसी का मकाम व मर्तबा है तो वह आमिना के लाल, मेरे और आपके आका, दोनों जहां के आका सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। जब आपकी आखिरी वक्त है, इज़राइल आपका रूह कब्ज करने के लिए तशरीफ लाए हैं, अल्लाह ने सिर्फ आपको यह एजाज अता फरमाया कि जाओ, महबूब अगर, मेरा महबूब अगर जमीन में दुनिया में कुछ दिन और रहना चाहता है तो उसकी उम्र में मैं इजाफा कर दूंगा, उसकी उम्र में बरकत दे दूंगा। लेकिन आपने कहा नहीं, मुझे तो अपने महबूब हकीकी से मिलने का शौक है, मैं जल्दी चाहता हूं कि अपने मालिक हकीकी से और अपने रफीक आला से मुलाकात करूं। तैयारी हो गई, रूह कब्ज करते करते एक मकाम ऐसा आया जहां इज़राइल को आप रोक देते हैं और जारो कतार रोते हैं। इज़राइल ने पूछा, मलकुल मौत ने सवाल किया कि या रसूल अल्लाह क्या बात है? कहा मैं एक बात अपने रब के पास पहुंचाना चाहता हूं, क्या ये जो मौत की तकलीफ और ये नजा की शिद्दत जो मुझे महसूस हो रही है क्या मेरी उम्मत को होगी? कोई नबी है सुने, आदम से लेकर ईसा तक, कि जिसका रूह कब्ज किया जा रहा हो, आखिरी वक्त हो, दुनिया से जा रहा हो और अपनी उम्मत का फिक्र करे और उम्मत को याद करे। मलिकुल मौत ने क्या जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह, या खैर खल्किल्ला, आप तो नबियों के नबी हैं, आप नबियों के ताजदार हैं, आप नबियों के सरदार हैं, आप नबियों के सरदार हैं, ये तो मामूली झटका है, इस शिद्दत को आपकी उम्मत बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। अल्लाह के नबी ने क्या कहा वो सुन लीजिए। अल्लाह के महबूब ने कहा कि इज़राइल जाओ, मेरे रब से जाकर कह दो कयामत तक मेरी उम्मत की मौत की तकलीफ, नजा की तकलीफ, सकरात की तकलीफ को आज मैं लेकर जाऊंगा, लेकिन यह तकलीफ मेरी उम्मत को ना हो, हटा लो। कौन कह सकता है? हमारी बेहयाई का सवाल अल्लाह के यहां होगा कि तुमने ऐसे नबी का क्या हक अदा किया? तुम उम्मती होने का दावा तो करते रहे लेकिन हक तुमने क्या अदा किया? उसकी सुन्नत पर अमल करते थे, उसकी बातों पर अमल करते थे, तुमने क्या हक अदा किया? हक अदा किया तो अभी से करनी ने अदा किया। जब आप कर्न में हैं, जब खबर मिलती है कि फला गजवे में, गजवाए उहद में आपके दंदाने मुबारक को शहीद कर दिया गया,
तो आप उम्मती होने का हक अदा करते हैं कि एक एक दांत को आप खुद शहीद करते हैं कि यह दांत मेरे आका का शहीद हुआ होगा, यह दांत मेरे आका का टूटा होगा, ये दांत मेरे आका का गिरा होगा। उसने अभी से करनी ने उम्मती होने का हक अदा किया, मैंने और आपने क्या हक अदा किया? अल्लाह नहीं पूछेगा। बिलाले हबशी ने हक अदा किया, अम्मार इब्ने यासिर ने हक अदा किया, सुहैब रूमी ने हक अदा किया, सहाबा ने हक अदा किया, तबईन ने हक अदा किया, तबे ताबईन ने हक अदा किया। आज हमारा हाल उसके बरक्स है कि हमने उलमा की बात को सुनकर अमल करते हैं, ने अपने इमामों की बात को सुनकर अमल करते हैं, ने हुफाज और मुफ्तियाने किराम की बात को सुनकर अमल करते हैं। लेकिन कुर्बान जाइए कि अवी से करनी से लेकर सुहैब रूमी तक दोस्तों बुजुर्गों उम्मती होने का हक अदा किया। कल मैदान महशर में अल्लाह ताला मखलूकात इलाहिया के सामने एक एक करके लाएगा, कहा ये उम्मत है, ये उम्मती था अवी से करनी, ये उम्मती था बिलाले हबशी, ये उम्मती था सुहैब रूमी, ये उम्मती था फुला साहबी। दोस्तों बुजुर्गों हम खड़े होकर मुंह तकते रहेंगे, शर्म से हमारी गर्दनें झुक जाएंगी, पानी पानी दोस्तों बुजुर्गों हो जाएगी। हमने क्या हक अदा किया? हमसे पांच वक्त की नमाज जमात से पढ़ी नहीं जाती, हम अपने हकदारों का हक अदा नहीं करते, हम अपने बेटे और बेटियों का हक अदा नहीं करते, हम अपने भाई और बहन का हक अदा नहीं करते, हम अपने पड़ोसियों का हक अदा नहीं करते, तो दोस्तों बुजुर्गों हम क्या जवाब देंगे? अल्लाह के महबूब, बात में अर्ज कर रहा था, इज़राइल को कहने लगे कि जाओ कयामत तक मेरी उम्मत जो पैदा होगी उसके मौत की तकलीफ और सदमे को और नजा की तकलीफ को मैं लेकर जाना चाहता हूँ, लेकिन यह तकलीफ मेरी उम्मत बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। अल्लाह गूंगा है, अल्लाह बहरा है, अल्लाह तो सब सुन रहा है कि क्या सवाल और जवाब मेरे महबूब मलकुल मौत से कर रहा है, अल्लाह सब सुन रहा है। लेकिन इज़राइल जाते हैं, मलकुल मौत दरबार इलाही में पहुंचते हैं और अर्ज करते हैं कि लाउल आलमीन तू अपने महबूब का, तू अपने लाडले का, तू अपने प्यारे का, तू अपने हबीब की सारी बातों को सुना होगा, और वो ऐसा नबी है, वो ऐसा उम्मत का गमगुसार है कि आखिरी वक्त भी यही कहता है उम्मती उम्मती, उम्मत का गम, उम्मत का फिक्र, मौत और नजा का सकरात की तकलीफ को लेकर जाना चाहता है, कहता है ये तकलीफ मेरी उम्मत को ना होना चाहिए। अल्लाह कहता है कि आखिरी वक्त भी इज़राइल मैं अपने महबूब और अपने लाडले और अपने हबीब की बात को रद्द नहीं करूंगा। जाओ मेरे लाडले हबीब से कह दो कि मैं मौत का तकलीफ, सकरात और नजा की तकलीफ और जो कर्ब है, जो शिद्दत है, तीन हिस्सा उठा लूंगा, लेकिन एक हिस्सा जरूर रखूंगा। अगर यह उठा लूंगा तो मौत किस चीज का नाम है, मौत किस सुरखाब का नाम है, मौत किस बला का नाम है, मौत क्या चीज है, उम्मत बिल्कुल दिल से निकाल देगी, खत्म कर देगी। कुर्बान जाइए, तीन हिस्सा अगर ना निकालते तो क्या हाल होता? घर वाले भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, बीवी शौहर का लाश और मौत के आखिरी वक्त को देखकर बर्दाश्त नहीं कर सकती, शौहर बीवी की तकलीफ को देखकर बर्दाश्त नहीं कर सकता, औलाद बाप की इस नजा और सकरात की तकलीफ को देखकर बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये तो एहसान अजीम है मेरे और आपके आका का, आमिना के लाल का, अब्दुल्ला के यतीम का, उम्मत के गमगुसार का, क्या आखिरी वक्त भी उम्मत को याद कर रहे हैं और अल्लाह से मनवा रहे हैं कि मौत की तकलीफ मैं आज लेकर चला जाऊंगा, कयामत तक जो मेरी उम्मत पैदा होगी ये तकलीफ मेरी उम्मत को ना हो। हमने कभी सोचा, कभी रात को सोते वक्त गौर किया
क्या होगा, क्या जवाब देंगे। और आगे चलिए, जब लहद मुकद्दस में उतारा गया, अबू जर गफारी इस्लाम के दरवेश, इस्लाम का फकीर, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, तो आपके जबान मुकद्दस जुम्बिश कर रहे थे। साहबा ने समझा कि अल्लाह का महबूब, हमारे आका जिंदा हैं, उनके होंठ हिल रहे हैं, जुम्बिश कर रहे हैं। अबू जर गफारी ने कान लगाया तो क्या आवाज आ रही थी, वो हम जैसे बेगैरत उम्मत भी सुन ले, क्या हम अदा किए और आइंदा जो जिंदगी का बकिया हिस्सा है उसमें क्या करेंगे। हुजूर के जबाने मुकद्दस जुम्बिश कर रहे हैं, होंठ हिल रहे हैं, अल्लाहु मग़फिर उम्मती, उसके बाद जुम्बिश करना हिलना बंद हो गई। उलमा ने लिखा है कि लहद में भी उम्मत की मग़फिरत के लिए अल्लाह सुभान व तक़द्दस से आका इल्तिजा कर रहे हैं। हम तो ऐसे बेहया बेशरम उम्मत हो गए कि हम उनका नाम सुनकर भी दरूद नहीं भेजते, या एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कहते, तो हम क्या हक अदा करें, क्या हक। आप सुने हो ये जो आफतें आई हैं, इसमें कैसे कैसे लखपति, क्या पत्ती, क्या पत्ती, दोस्तों बुजुर्गों सबका गुरूर खाक में मिल गया, चकनाचूर हो गया, सारे उनके इरादे और मंसूबे धरे के धरे रह गए। अल्लाह का जब आफत आता है, अल्लाह का जब अजाब आता है, वो किसी को नहीं छोड़ता। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। कब्रस्तान जाने के लिए भी दोस्तों बुजुर्गों हमें डर महसूस हो रहा था, हम जाएंगे, ये मर्ज और ये अजाब कहीं हमें नहीं लग जाए, ये क्या है, ये क्या है। अल्लाह के नबी ने एक मौके पर फरमाया, एक जमाना ऐसा आने वाला है, एक वक्त ऐसा आने वाला है जब लोग सोकर उठेंगे तो नागहानी अमवात की खबर सुनेंगे अचानक। इससे पहले जब इत्तला सुनने में आया कि बलिया पता या सालीजंग के जो एक या दो जिस दिन मौत एक्सीडेंट से हुई, बड़ी तकलीफ हुई, बड़ा सदमा हुआ एक जगतपुर में, तो दोस्तों बुजुर्गों उसके बाद मुस्तकिल नागानी अमवात की खबर मिलती रही। तो जो अल्लाह के नेक और मकबूल बंदे हैं वो अल्लाह से पनाह मांगते रहे, दुआएं करते रहे, रात को उठकर गिड़गिड़ाते रहे। हमें पता नहीं, हम तो गफलत की नींद सो रहे हैं, सुबह की अजान हो गई, मुअज्जिन ने अजान दे दी, हमें पता नहीं, खबर नहीं। लेकिन उससे पहले हदीस के अंदर आता है, घर के दहलीज, घर के दरवाजे पर मलिकुल मौत आकर आवाज लगाता है। क्या आवाज है, अनल मौत, कि मैं मलिकुल मौत हूं, उफर्रिकु बैन अज़्ज़ौजी वज़्ज़ौजा, आज इस घर में बीवी शोहर आराम कर रहे हैं, उनमें से एक की रूह को निकालने के लिए आया हूं, और जब रूह निकाल लूंगा तो फिर इस घर के अंदर कोहराम मचेगा, इस घर के अंदर कोहराम मचेगा, रोना चिल्लाना आहो बुका करना और न जाने क्या क्या मातम होगा। दोस्तों बुजुर्गों घर वालों को, घर वाले सुनते नहीं, लेकिन मलिकुल मौत की ये ड्यूटी है कि हर घर के दरवाजे पर आकर लगाकर जाता है। सोने वाले हो, गफलत से पड़े हो, उन्हें पता नहीं है, अंदाजा लगाइए दोस्तों और बुजुर्गों कि हुजूर पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी वक्त, नजा का वक्त, लहद में उम्मत की मग़फ़िरत और उम्मत की वो मौत की तकलीफ, सकरात और नजा की तकलीफ के लिए अल्लाह से फरियाद कर रहे हैं, और हम तो ऐसे नाहंजार और बेशरम उम्मत हैं कि हमारे घर के सामने मस्जिद में अजान हो रही है। दोस्तों बुजुर्गों
आजान सुनकर भी हम मस्जिद की तरफ नहीं जाते, क्या असर होगा? क्या असर होगा और क्या जवाब देंगे? दोस्तों, बुजुर्गों, कहने का मंशा और मकसद यह है कि जब हम किसी की मौत की खबर को सुनते हैं, लाउड स्पीकर से ऐलान होता है कि फलां साहब का इंतकाल हो गया है, तो फौरन हम इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजिऊन पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? किस लिए जबान पर फौरन आता है कि अल्लाह हमें याद दिला रहे हैं, वो सबक हम लौटा रहे हैं कि जिस तरह आज एक भाई का इंतकाल हुआ, लाउड स्पीकर से ऐलान हो रहा है और वो जहां जा रहा है कल हमें भी उसी जगह लौट कर जाना है। फिर उसके बाद दोस्तों बुजुर्गों, उसकी तदफीन, उसके जनाजे, उसके गुसल की तैयारी होती है। और दोस्तों बुजुर्गों, जब हम जनाजा पढ़ने के लिए मुतायन और मुकर्ररा जगह को पहुंचते हैं, तो जो उलमा वहां दोस्तों बुजुर्गों नसीहत करते हैं, वो यही करते हैं कि सहाबाए किराम जब कब्रिस्तान के करीब आते थे या गुजर होता था, तो कब्र को देखकर, कब्रिस्तान को देखकर उनके चेहरे मुबारक आंसुओं से तर हो जाते थे। उसकी वजह क्या है? हम तो देखते हैं, हम तो गाय भी उस रास्ते लेकर जा रहे हैं, और अगर कब्रिस्तान में घास ज्यादा है तो गाय को छोड़ देते हैं, भैंस को छोड़ देते हैं, बकरियों को ले जाते हैं, लेकिन कभी सोचा नहीं ये हमारा अबदी घर है, ये हमारा मुस्तकिल ठिकाना है, हमें यहीं आना है। आज उसकी नाकदरी हो रही है, आज उसकी नाकदरी हो रही है। और कल जब हम कब्र में पहुंचेंगे और पहुंचने के बाद हमसे सवाल होगा, पहला सवाल, पहला क्वेश्चन मन रब्बू का, जब रब वालों से ताल्लुक रहेगा, अल्लाह वालों से मोहब्बत रहेगी, उलमा की मजलिस में जाना आना रहेगा, दीनी मजलिस में उठना बैठना रहेगा, तो वो जवाब देगा कि क्या बात है मुनकर नकीर, क्या हमसे पूछ रहे हो? हम तो मरकजुल उलूम के करीब रहने वाले, हम तो हजरत अमीर शरीयत अव्वल, अमीर शरीयत सानी रहिमहुल्लाह और न जाने सैकड़ों उलमा के जुलूम में और झुरमुट में रहने वाले हैं, हमसे क्या सवाल करते हो? ये कोई पूछने की बात है? ये सवाल करने की बात है? तो दोस्तों और बुजुर्गों, मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि आज बिरादर मोहतरम मौलाना अय्यूब साहब के वालिद साहब जनाब अलाउद्दीन साहब इस दुनिया से चले गए, उनका वक्त आन पहुंचा, तो दोस्तों बुजुर्गों वो अल्लाह को प्यारे हो गए। उनकी जिंदगी में कई बार आने का इत्तेफाक हुआ है, जब वो उलमा के आने की खबर सुनते थे या उलमा को देखते थे, बेचैन और बेकरार हो जाते थे कि इनकी ज़ियाफ़त मेरे बच्चे किस तरह करेंगे, मेहमान नवाजी किस तरह करेंगे, चाय और शरबत किस तरह उनकी खिदमत में पेश करेंगे। ये सब देखा दिखाया है, सब अपनी आंखों से हमने देखा है। उनकी वालिदा की भी यही सिफत थी, कई बार आने का इत्तेफाक हुआ है। कई साल के बाद जब खबर मिली और मैंने हजरत मौलाना अय्यूब साहब जीदा मजदऊ से ताजियत किया, तो बहुत रोने लगे, याद करने लगे कि जब आप लोग आते थे तो अब्बा बेचैन हो जाते थे, और देखा भी हमने यही है। बहरहाल दोस्तों बुजुर्गों, बड़ी तकलीफ हुई और हमने इसको अपना जाती हादसा समझा, और जनाजे के वक्त की अगर खबर मिल जाती तो हम आने की कोशिश करते, बल्कि ज़रूर शिरकत करते, लेकिन अल्लाह को मंजूर नहीं। तो मैंने मदरसे में एक ख़त्म उनसे कह दिया था कि ख़त्म कुरान करवा के दुआ भी करवाया, मौलाना अकीक साहब की अहलिया के लिए भी मैंने दुआ करवाया, तो पढ़वा के। बहरहाल मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला मौलाना के वालिदैन को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, और इस बस्ती के जितने भी हमारे बुज़ुर्ग मर्द और औरत दुनिया से जा चुके हैं,
अल्लाह के जवारे रहमत में आराम फरमाए, अल्लाह सब की बार बार मगफरत फरमाए। अब हिम्मत नहीं हो रही है कि हमारे पीर तरीकत मुहिब अजीज बड़े आलिम दीन हजरत मौलाना जिल्लुर रहमान साहब दामत बरकातुहु तशरीफ ला चुके हैं। मैं अपनी बात को यहीं ख़त्म करता हूँ। एक मोहब्बत थी और जिसकी बिना पर हाजिरी हुई और हाजिरी को मैं सआदत समझता हूँ। आप हजरात से भी दुआ है कि आप हजरात भी मरहूम के लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए। मौलाना अकीक साहब नदवी की अहलिया जो एक महीने के बच्चे को छोड़कर अल्लाह को प्यारी हो गई हैं, अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए। इसी तरीके से हम सब के बुजुर्ग, हम सब के बड़े हजरत मौलाना जाबिर साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, उनकी कब्र पर अल्लाह करोड़ों रहमतों का नुज़ूल फरमाए। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। अब मेरे बाद हिंदुस्तान के बहुत ही मशहूर और मारूफ मुकर्रर और ख़तीब और आपके चहेते और महबूब ख़तीब मुहिब अजीज हजरत मौलाना कारी व काजी मोहम्मद अली साहब कासमी दामत बरकातुहु तशरीफ़ लाएंगे, उनका खिताब नायाब आपको समाअत फरमाना है। मैं तो सबसे दूर से आया हुआ हूँ, अब जो कुछ मेरे कहने में सुनने में या आपके सुनने में जो गलती होगी, अल्लाह उन बातों को हमारे दिलों में जगह ना दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।